الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك عن الناس. الله تعالى فرماتا ہے کہ اے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر جو قرآن و مجید اترا ہے اس کو لوگوں تک پہنچا دیجئے، اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو سمجھو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا، اور آپ یہ دعوت کا کام کرو، بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو لوگوں کی تکلیفوں سے بچا لے گا. کل کی ویڈیو میں آپ نے سنا تھا کہ حدیبیہ کے مقام پر مکے والوں اور مدینہ والوں کے درمیان صلح ہو گئی، اور صلح میں یہ بات ہوئی تھی کہ مکے اور مدینہ والوں کے درمیان 10 سال تک جنگ نہ ہوگی. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے والوں سے اطمینان نصیب ہوا تو آپ نے بادشاہوں کے نام خطوط لکھ کر اسلام کی دعوت دینے کا ارادہ فرمایا، اور جب آپ نے خطوط لکھوانا چاہا تو لوگوں نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بادشاہ لوگ بغیر مہر کے کسی کا خط نہیں پڑھتے، آپ ایک مہر بنا لیجیے. تو رسول اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی ایک انگوٹھی بنائی، اور اس انگوٹھی میں 3 سطریں تھے، ایک سطر میں محمد، اور دوسری سطر میں رسول، اور تیسری سطر میں اللہ، یعنی محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. یہ مہر لگا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کل 8 بادشاہوں کے نام خطوط روانہ فرمائے. اس میں سب سے پہلا خط آپ نے نجاشی بادشاہ، حبشہ کے نجاشی بادشاہ کو لکھا، جس کا نام اسامہ ابجا ہے. آپ نے اس بادشاہ کو لکھا کہ اے بادشاہ تم پر سلامتی ہو، اے بادشاہ تم اسلام قبول کر لو، تم جو ہے سلامتی کے ساتھ رہو گے. اے بادشاہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا کلمہ اور اللہ تعالیٰ کا روح تھے، جو اللہ تعالیٰ نے پاک باز مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف ڈالا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی و رسول تھے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور تم جو ہے اسی بات پر اور اسلام لاؤ، اور ہم بلاتے ہیں یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، اے اہل کتاب ایک ایسے کلمے کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. وہ کلمہ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں، وہ کلمہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں، وہ کلمہ یہ ہے کہ ہم میں سے بعض کو خدا اور رب نہ بنا لیں. اور سنو، اگر تم اس بات کو مان لو تو اچھی بات ہے، اگر نہیں مانتے ہیں تو ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. جب یہ خط نجاشی بادشاہ پڑھا تو وہ جو ہے بہت متاثر ہوا، اس نے حضرت جعفر بن ابی طالب کو بلایا اور ان کو یہ خط دکھایا، اور جعفر بن ابی طالب کے ہاتھ میں کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے دیا. تو رسول اللہ علیہ وسلم نے دوسرا خط مصر کے بادشاہ مقوقس کے نام لکھا، اور حاتم بن ابی بلتا کے ذریعے سے وہ خط مصر کے بادشاہ کو روانہ کیا. اور جب یہ خط مصر کے بادشاہ کو پہنچا تو حاتم بن ابی بلتا نے کہا کہ اے مصر کے بادشاہ، اس ملک پر بہت سے بادشاہ ہیں، اور تھوڑے اچھے بادشاہ ہوئے ہیں، اور بہت سے جو ہے ظالم بادشاہ ہوئے ہیں، اور جو ظالم بادشاہ ہوئے ہیں ان کی حکایتیں، ان کی تاریخ لوگوں کے سامنے ہے، وہ لوگوں کے لیے عبرت بنے ہوئے ہیں. اے بادشاہ، اب تمہارے پاس ایک سچا دین آ گیا ہے، تم اس خط کو لو اور رسول اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو پڑھو، اور تم اسلام لاؤ تو لو تم باعزت زندگی گزاریں گے، تمہاری حکومت تمہارے ہاتھ میں رہے گی، اور اگر اسلام نہیں لائیں گے تو تم جو ہے لوگوں کے لیے عبرت بن کر رہ جاؤ گے. چنانچہ بادشاہ نے خط کھولا اور اس میں پڑھا کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے دعوت دیا تھا کہ اے بادشاہ تم پر سلامتی ہو، میں تم کو اسلام کی دعوت دیتا ہوں، میں تم کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ ایک اللہ کی عبادت کرے
उसके साथ किसी को शरीक न करें और अपने बास को खुदा ना मानें और उलमा की बात पर ना चलें बल्कि अल्लाह की बात पर चलें। तुम मेहमान तो उस बादशाह ने हातिब बिन बलता सफीर से कहा कि हातिब मैं जो है ये दीन को मानता हूँ जो कि बहुत पुराना दीन है दीन ईसाई और मेरे इस दीन के मुझे इस बात का इल्म है कि आखिरी पैगंबर आने वाले हैं और मैं ये जानता था कि आखिरी पैगंबर जो है मुल्क शाम से आएंगे लेकिन अब इस ख़त के ज़रिए मालूम हुआ कि ये आखिरी पैगंबर हिजाज से मबूस हुए हैं। तो बादशाह ने कहा कि देखो मैं इस पर गौर करूंगा और उसके बाद मैं जवाब दूंगा। फ़िलहाल मैं तुमको बड़ी इज्जत एहतराम के साथ यह अपने मकान पर ठहरा करता हूँ। फिर उसके बाद बादशाह ने जब वो हज़रत आतिब बिन अबी बलता वापस होने लगे तो उस बादशाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यह खच्चर दिया जिसका नाम दुलदुल था आपकी सवारी के लिए और दो लौंडियाँ दिया एक का नाम मारिया खिप्तिया था और दूसरे का नाम सीरीन था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब ये तोहफे पहुँचे तो आपने कहा कि अगर वो बादशाह हमारे दीन को कबूल कर लेगा तो बहुत कामयाब रहेगा और चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मारिया खिप्तिया को अपने पास रख लिया और मारिया खिप्तिया के बतन से हज़रत इब्राहिम पैदा हुए जो बचपन में वफात पा गए और सीरीन को हसन बिन साबित के हवाले किया। ये दूसरा ख़त था। तीसरा ख़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह फारस अमीर शहनशाह खुसरो अमीर खुसरो परवेज के नाम लिखा और यह ख़त हज़रत अब्दुल्ला बिन हिजाफा ले गए और जब यह ख़त बादशाह के पास पहुंचा तो बादशाह ने ख़त को देखा कि उसमें लिखा हुआ था कि मिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद मिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला अज़ीम किसरा। यह ख़त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से किसरा के बड़े बादशाह की तरफ लिखा जा रहा है। तो उसने कहा कि मेरी सल्तनत में मेरी हुकूमत में रहने वाला एक मामूली इंसान मेरे नाम से आगे अपना नाम लिखता है। चुनाचे उसने ख़त को फाड़ दिया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खबर पहुंची कि उसने आपका ख़त फाड़ दिया है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन बद्दुआ दी मज़्ज़क़ल्लाहु मुल्कहु कमा मज़्ज़क़ा रिसालती अल्लाह ताला उसके मुल्क को टुकड़े टुकड़े कर दे जैसे उसने मेरे ख़त को फाड़ दिया मेरे ख़त के टुकड़े टुकड़े के। फिर वो खुसरो परवेज ने वो यमन के गवर्नर बाजाम को लिखा कि देखो दो तवाना मजबूत ताकतवर इंसानों को मदीना भेजो हिजाज भेजो वहाँ जो नया आदमी नबुवत का दावा करने वाला है उसको पकड़कर मेरे पास भेजा। चुनाचे बाजान गवर्नर ने जो है दो आदमियों को आपके पास भेजा। ये दोनों पहलवान मदीना आए और रसूलुल्लाह सल्लम की खिदमत में पहुँचे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम से गुफ्तगू की और कहा कि देखो हमारे बादशाह ने हमारे गवर्नर बाजान को हुक्म दिया है कि आपको गिरफ्तार करके बादशाह के दरबार में भेज दें। और उन्होंने कहा कि देखो मैं तुमको इसका जवाब अब नहीं देता सुबह में आओ तो मैं इसके बारे में कुछ बात करूँगा। चुनाचे वो दोनों गए और उसी रात में यहाँ ईरान में एक बहुत बड़ा हंगामा होगा कि खुसरो परवेज का बेटा शेरविया बादशाह का मुखालिफ बन गया और बादशाह के उसका बागी बन गया और बादशाह को कत्ल करके वो खुद बादशाह बनकर बैठा और उसने ख़त लिखा बाजान को कि देखो हमारे अब्बा ने जिस आदमी को गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया है तुम तो उसको गिरफ़्तार मत करो जब तक कि मेरा दूसरा हुक्म ना आए। और खैर जब ये दोनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सुबह को पहुँचे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो आज की रात तुम्हारा बादशाह अपने बेटे के हाथों से कत्ल किया गया है। तो इन दोनों ने कहा क्या है मोहम्मद आप क्या कह रहे हैं ज़रा सोच कर बात कीजिए आपकी छोटी सी भी गलती हमारे पास एक बहुत बड़ा जुर्म हो सकते हैं। आप इतनी बड़ी बात कह रहे हैं अगर बादशाह को ये बात मालूम हुई तो बड़ी सख्त सजा देगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
तुम अपने बादशाह को यह बात जाके बता दो। उन लोगों ने बड़ी धमकियाँ भी दी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लम ने कहा कोई नहीं, कोई बात नहीं, तुम जाओ तुम्हारे बादशाह को बताओ, तुम्हारे गवर्नर को बता दो कि तुम्हारा बादशाह कत्ल हो गया है। चुनाचे ये दोनों यमन के गवर्नर के पास पहुँचे और रसूलुल्लाह सल्लम की पेश ये खबर पहुँचा दी तो वह हैरान रहा। वो दो दिन के बाद फारस से ख़त आया था कि देखो खुसरो परवेज को उसका बेटा शेरविया ने कत्ल कर दिया है, और तुमको जो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरफ्तार करने का हुक्म है वो मनसूख किया जाता है, दूसरा हुक्म आने तक आप इसको मनसूख समझें। तो ये सुनकर बाजान यमन का गवर्नर बाजान भी और दूसरे लोग भी मुसलमान हो गए। ये तीसरा खत। और चौथा खत रसूलुल्लाह सल्लम ने जो भेजा रोम के बादशाह हिरकल के नाम से, और इस खत में लिखा कि अय बादशाह तुम पर सलामती हो, अय बादशाह मैं तुमको एक ऐसे कलमे की तरफ बुलाता हूँ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है, और वो कलमा ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और उसका कोई शरीक नहीं, और उस और अपने बाज आदमियों को खुदा न माने और उनको खुदा का दर्जा न दें, और तुम याद रखो कि अगर तुम इससे मुंह मोड़ेंगे तो हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं। अब इसका जवाब तुमको अल्लाह के पास दे रहा होगा। तो ये ख़त लिखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत दाहिया बिन खलीफा कलबी के हाथ देकर गसान के बादशाह के बुसरा को भेजा, और बुसरा का बादशाह जो है ये ख़त रोम के बादशाह हिरकल को भेजा। और हिरकल जो रोम का बादशाह हिरकल था वो उसी वक्त बैतुल मक़द्दस किसी काम से आया हुआ था, तो उसको ये ख़त मिला। तो वो शख्स बादशाह ये ख़त महफूज रखा, रखने के बाद इस ख़त के बारे में तहकीक करने का इरादा किया, और तहकीक का के सिलसिले में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक तवील हदीस नकल फरमाई है इसी ख़त के ताल्लुक से। हिरकल बादशाह को जो रसूलुल्लाह सल्लम ने ख़त लिखा था उस ख़त के ताल्लुक से एक लंबी हदीस है बुखारी शरीफ में, इंशाल्लाह वो हदीस कल आपके सामने पेश की जाएगी, और उसमें ये दिखाया जाएगा कि उस ख़त को बादशाह ने उस ख़त का क्या असर लिया, और लोगों के सामने वो ख़त पढ़कर सुनाया तो लोगों ने उसका क्या जवाब दिया, और इस और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बादशाह ने जो तहकीक किया वो तहकीक के सारी बातें इंशाल्लाह वो हदीस के ज़रिए आपको कल पहुँचाई जाएंगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।